तो तुमने भी कभी ना कभी तो ये बात जरूर सोची होगी, अपनी अंगुलियों को अपन अब ऐसे चटकाते हैं तो आवाज कैसे आती है। अभी आई कैसे नहीं, मेरी अंगुलियों में आवाज इसलिए नहीं आई क्योंकि इसका रीजन मैं बताऊंगा आपको एंडिंग में, तो एंडिंग तक वीडियो को देखना। तो देखो इसमें सिस्टम क्या होता है कि जब अपनी अंगुलियों के अंदर एक जॉइंटों के अंदर एक ल्यूब्रिकेंट होता है जिसे अपन बोलते हैं स्नोवियल लिक्विड, और ये लिक्विड के अंदर क्या होता है, जब अपनी अंगुलियों को खींचते हैं ना तो उसके अंदर और वो एक बलून सा बन जाता है और उस बबल के अंदर गैसेस भर जाती हैं, और अपन जब अंगुली को छोड़ते हैं तो वो कंप्रेस्ड होकर फट जाता है, जिसकी वजह से अपन को ये चटकने की आवाज आती है। और पहले की स्टार्टिंग के अंदर मेरी अंगुलियां इसलिए नहीं चटकी क्योंकि देखो एक बार तुम अंगुलियों को चटका दोगे तो उसके बाद में 20 मिनट के बाद में तुम अंगुलियों को चटका सकते हो। अगर आपको ये बात पहले नहीं पता थी तो वीडियो को लाइक करके जाना।